हेलो फ्रेंड्स, वेलकम्स टू द पल्स एक्सेल. सो टुडे इन दिस सेशन वी आर गोइंग टू डिस्कस द फंडामेंटल्स ऑफ स्पेक्ट्रोस्कोपी. ओके, सो बिफोर स्टार्टिंग विद दिस सेशन आई होप सो यू पीपल आर कंप्लीटली अंडरस्टैंड द बेसिक एंड द जनरल इंट्रोडक्शन पार्ट ऑफ द स्पेक्ट्रोस्कोपी मीन्स वॉट. एंड इन दिस वीडियो मीन्स आई मीन टू सी इन दिस सेशन वी आर जस्ट गोइंग टू टॉकिंग अबाउट द इन डिटेल एंड इन डीप about the spectroscopy basic terms. So the major key point of these actually lectures is the first of all we have to understand that what is the spectroscopy means, then electromagnetic spectrum means what and how it is going to be developed over the time. Also at the end of the session we will understand definitely that what is the quantization of energy and the light matter interaction with respect to the wave model. So these are the so many terms that today we are going to be understand by using or with the help of the spectroscopy world. Okay, now spectroscopy, when we are talking about the spectroscopy world, so we already learn about that what is the UV visible spectroscopy, then what is the atomic absorption spectroscopy, flame photometry, which is nothing but the flame emission spectroscopy, MOSBES spectroscopy, IR, NMR. So there are so many actually spectroscopy means terms you already learn. But introduction of spectroscopy means in this actually lecture we detail understand that how this spectroscopy word means come into the picture and what is exactly spectroscopy. So before start of the spectroscopy means what, ye hame sabko definition pata hai that spectroscopy, which is nothing but it is the study of the what you are interaction of light with matter. So basically when we talking about the spectroscopy, the two things, okay, I mean to say the two things come into the picture. Basically one will be the light and another one will be the your matter. So when we combine or reacting means when they interacting with each other, we will get the whatever process and whatever result, those result and those processes known as what you are spectroscopy. So when they both are reacting together, we will get one of the spectrum, and the to getting the spectrum, so that procedure and that process is known as basically what you are spectroscopy. So in the introductory part of this actually spectroscopy, I just put over here the so many scientists name. In that actually the Newton scientist will be the very young scientist in the 17th century who put forward the spectroscopy actually experiment the first time in the history of science. So spectroscopy jo word jo ye hai, theek hai, ye spectroscopy ke bare mein sabse pehle जो साइंस में हम लोगों ने पढ़ा या साइंस ने उसको अप्रोच किया, तो वो जो है पार्ट वो सबसे पहले जिसने इंट्रोड्यूस किया वो साइंटिस्ट का नाम है न्यूटन. फॉलोड दैट देर आर विल बी द लॉट्स ऑफ एक्सपेरिमेंट देन वी कैरिड आउट विद द हेल्प ऑफ द बोर साइंटिस्ट आइंस्टाइन एंड देन कॉम्प्टन. ओके, बट वी विल डिस्कस लेटर ऑन दिस साइंटिस्ट पार्ट. बट फर्स्ट ऑफ ऑल वी केम टू नो वॉट इज द स्पेक्ट्रोस्कोपी. तो ये उसका बेसिक डेफिनेशन, मतलब ये जो दो चीजें जो है बेसिकली लाइट एंड मैटर वेन दे इंटरैक्टिंग, तो हमें कुछ तो स्पेक्ट्रम मिलने वाला है और उसे ही हम लोग वहां पर क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रोस्कोपी बोलते हैं. ठीक है, अब हम लोग थोड़ा डिटेल जाएंगे आगे. जैसे कि एज यू कैन सी ओवर हियर आई एम जस्ट पुटिंग द डायग्राम. अब हमें ये पता है कि हमारे पास दो चीजें हैं बेसिकली कंफर्म है स्पेक्ट्रोस्कोपी में, वन विल बी द लाइट एंड अनदर वन विल बी द मैटर. देन व्हाट विल बी द हैपन. सो हियर व्हेन दीज एक्चुअली लाइट आर गोइंग टू बी पासेस एंड फॉल ऑन टू द यूर सैंपल. नाउ दीज आर द एक्चुअली सैंपल होल्डर. डेफिनेटली टू पुट एंड कीप यूर सैंपल इन टू द एनीथिंग वी रिक्वायर द सैंपल होल्डर, एंड इन द सैंपल होल्डर आई एम जस्ट गोइंग टू बी पुटिंग द सैंपल. नाउ हियर विल बी द वन पॉसिबिलिटी डेफिनेटली कि लाइट जो है इंटरैक्ट करेगा आपके मैटर के साथ एंड देन देयर विल बी ट्रांसमिशन ऑफ लाइट विल बी टेकिंग प्लेस. बट नाउ अपार्ट फ्रॉम दिस सिंगल प्रोसीजर देयर विल बी द सो मेनी पॉसिबिलिटीज ऑफ दिस इंटरैक्शन. ओके, तो इस इंटरैक्शन के बहुत सारे पॉसिबिलिटी. तो सबसे पहली जो पॉसिबिलिटी ये होती है कि जैसे कि लाइट या आप पर आपके सैंपल के ऊपर गिरती है, तो सबसे फर्स्ट जो पॉसिबिलिटी होती है कि वहां पे उसका एब्जॉर्प्शन हो सकता है. मे बी द वॉट एवर द एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स ऑफ यूर सैंपल हैज टू बी देयर, दे जस्ट सपोज टू बी एब्जॉर्ब दैट लाइट. तो ये फर्स्ट पॉसिबिलिटी. तो एब्जॉर्प्शन में क्या होता है, सपोज दिस सैंपल हैज टू बी एब्जॉर्ब दिस लाइट, तो ये आगे जाने वाली है नहीं लाइट, तो उस प्रोसेस को यहाँ पर हम लोग बोलते हैं बेसिकली एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट विल बी टेकिंग प्लेस. अब सेकेंड है कि ये लाइट जो है वो शायद से लाइट की कोई भी एनर्जी पार्ट को एब्जॉर्ब ना करे, वो एज सच वहां से निकल कर आए बाहर.
ठीक है, सैंपल होल्डर से, तो उसको हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं दैट एमिशन ऑफ लाइट विल बी टेकिंग प्लेस. अब नेक्स्ट पॉसिबिलिटी यहाँ पर क्या है, दिस लाइट विल बी इंटरैक्ट विद द एटम ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ योर सैंपल एंड देन दे जस्ट सपोज टू बी कम आउट फ्रॉम द योर सैंपल होल्डर एज अ स्कैटरिंग. तो यहाँ पे स्कैटरिंग की भी चांसेस है, ठीक है. एंड सेकेंड चांस कि ये यहाँ पर चले जाए और फिर से वो यहाँ पर बैक आ जाए विथ रिस्पेक्ट टू एनी एंगल, तो उसे हम लोग यहाँ पर बोलते हैं रिफ्लेक्शन. सो देयर विल बी द ओनली दीज आर द सो मेनी पॉसिबिलिटीज व्हेन योर लाइट आर गोइंग टू बी इंटरैक्टिंग विथ मैटर. बट इन योर स्पेक्ट्रोस्कोपी वर्ल्ड बेसिकली ओनली द टू प्रोसेसेस आर गोइंग टू बी मेनली टेकन प्लेस. सो द वन विल बी आइदर एब्जॉर्प्शन अनदर वन विल बी योर एमिशन. तो ये दो जो चीजें होती है बेसिकली वो हम लोग ज्यादा से ज्यादा स्टडी करते हैं इन द स्पेक्ट्रोस्कोपी. अब जैसे कि हम लोग अगर आगे जाके बात करें, so as you can see over here the first possibility absorption, second possibility emission and third possibility will be the scattering. Now scattering will be taken place in a very small amount in the spectroscopy, but the most of the time in the spectroscopy when your light interact with the matter, the only the two things are definitely possible, one will be the absorption, second one will be the emission. Ab isme jo hum log spectroscopy study karte hai use hum log bolte AS, atomic absorption spectroscopy, UV visible and IR, ye depend hota hai aapke absorption ke upar. Second hai emission, emission mein स्टडी करते हैं फ्लेम फोटोमेट्री, देन मॉलिक्यूलर फ्लोरोसेंस एंड दी ल्यूमिनेसेंस, देन फॉस्फोरेंस है उसे हम लोग बोलते हैं फोटो ल्यूमिनेसेंस वर्ल्ड, देन स्कैटरिंग, इन द स्कैटरिंग वी आल्सो स्टडी द टर्बिडोमेट्री, नेफलोमेट्री एंड द रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी. सो दीज आर द एक्चुअली मेन पॉसिबिलिटी, ठीक है. नाउ वी मूव फर्दर, अब और थोड़ा हम लोग डीप जाते हैं. अब ये यहाँ तक आपने ऑलरेडी अंडर ग्रेजुएट तक पढ़ा होगा कि लाइट आ रहा है सैंपल के साथ इंटरैक्ट हो रहा है, तो मे बी ये तीन पॉसिबिलिटीज है. उसके बाद हम लोगों ने ये सारी टेक्निक स्टडी कर ली. अब ये चीजें हो क्यों रही है, मतलब ये तो हमें पता चला कि यहाँ पे लाइट और मैटर जब इंटरैक्ट होते हैं तो उसमें कुछ तो चेंज हो रहा है. डेफिनेटली ये यहाँ से जब बाहर आएगा तो कुछ तो चेंज होकर ही बाहर आने वाला है. तो वो चेंज हम लोग यहाँ पे मेजर करते हैं, वो चेंज हम लोग यहाँ पर नोटिस करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं. तो वो सारी चीजें समझने के लिए पहले तो हमें ये दो चीजें यहाँ पे बेसिकली समझना बहुत जरूरी है इन डिटेल. पहला तो लाइट क्या होता है and what is the matter. So in that sense, now first of all you need to understand that what is the light. So sometime we can call it as a EMR, which is nothing but the electromagnetic radiation, and another word for the light is the EMW, means electromagnetic wave. So I'm just going to be putting in the short word, but you should remember, you have to write down in the examination that this is the electromagnetic radiation and this is the electromagnetic waves. अब यहां पर सबसे मैं पहले बात करूंगी EMW. अगर हम लोगों ने यहाँ पे इस वर्ड को सेपरेट आउट किया, मतलब मैंने यहां पर वेव्स को हटा दिया और EM को हटा दिया, ठीक है, तो मेरे पास यहाँ पे बेसिकली दो वर्ड बनते हैं. एक तो मेरा हुआ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एंड सेकेंड वन विल बी द वेव. तो इसका मतलब अब यहाँ पे वेव पिक्चर हमारा आ रहा है पिक्चर में. सेकेंड बात करें अगर EM की, तो अगर हम लोगों ने इन तीनों वर्ड को यहाँ पर डिफ्रेंशिएट कर दिया, सेपरेट कर दिया, तो एक तो मुझे पता चला कि ये मेरा वेव्स है. सेकंड मुझे पता चला एम स्टैंड फॉर द मैग्नेटिक, बिकॉज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, तो ये मैग्नेटिक को रिफ्लेक्ट करता है, एंड ई स्टैंड फॉर द इलेक्ट्रिक. तो इसका मतलब ये है कि हमारा जो लाइट जो वर्ड है विच इज नथिंग बट द इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक वेव्स, उसको वो रिफ्लेक्ट कर रहा है इन द फील्ड इन द स्पेस. तो लाइट इज नथिंग बट द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स विच इज ना वी स्टडी इन डिटेल विथ रिस्पेक्ट टू वेव मॉडल. तो इसके पहले हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक को हम लोग छोड़ देते, वर्ड को हम लोग ना फोकस करते वेव के थ्योरी में. अब वेव थ्योरी आपने ऑलरेडी क्लासिकल मैकेनिक्स, क्वांटम मैकेनिक्स में स्टडी किया होगा. सो हम लोग यहाँ पर उतना ही पार्ट स्टडी करेंगे जितना हमारा स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए जरूरी है, ठीक है. अब यहाँ पर देखो, मैंने यहाँ पे कुछ साइंटिस्ट का नाम लिखा था पर्पली, तो इसका रीजन ये है कि स्पेक्ट्रोस्कोपी जब वर्ड फर्स्ट टाइम हमारा पिक्चर में आया इन द साइंस, तो क्या हुआ, उसके पहले हम लोग स्टडी करते थे कि क्लासिकल मेथड में हम लोगों ने कोई सैंपल लिया, हम लोगों ने उसको एनालाइज किया, तो सिर्फ दो ही मेथड थे. एक था क्लासिकल मेथड में क्वालिटेटिव, कि कितना है, क्या है मटेरियल, वो हम लोग फाइंड आउट करते थे. फिर सवाल आया कि कितना है, उसकी क्वांटिटी कितनी, फिर हम लोगों ने क्वांटिटेटिव एनालिसिस स्टार्ट किया. बट अब क्वेश्चन आता है कि उसका एग्जैक्टली इंटरनल स्ट्रक्चर कैसा है, वो क्या है, वो कैसे दिखता है. अगर वो सारी चीजें, इफ वी हैव टू फाइंड आउट द एंटायर इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ योर मैटर, देन वी नीड टू मोर सोफिस्टिकेटेड टेक्निक. तो इन द मॉडर्न टेक्नोलॉजी, देन इन द मॉडर्न मेथड, द स्पेक्ट्रोस्कोपी कम इन टू द पिक्चर. अब स्पेक्ट्रोस्कोपी का एग्जैक्टली पिक्चर यहाँ पर क्या है, द न्यूटन जो साइंटिस्ट था, इसने फर्स्ट एक्सपेरिमेंट जो परफॉर्म किया था उसे हम लोग बेसिकली बोलते हैं न्यूटन
प्रिज्म एक्सपेरिमेंट. तो न्यूटन साइंटिस्ट ने क्या किया, ही जस्ट मेड अ वन एक्सपेरिमेंट. इन दैट व्हाट ही जस्ट गोइंग टू डू, ही जस्ट गोइंग टू बी पास द सनलाइट रेज ऑन टू द ग्लास प्रिज्म. मतलब उसने क्या, न्यूटन ने क्या किया, ही पासिस द सनलाइट रेज टू द ग्लास प्रिज्म एंड देन दी ही जस्ट गोइंग टू बी ऑब्जर्व दैट वॉट थिंग्स आर गोइंग टू बी हैपनिंग. देन ही ऑब्जर्व हियर द नंबर ऑफ कंपोनेंट्स ऑफ द लाइट बैंड. ओके, दे आर जस्ट गोइंग टू बी ट्रांसमिट फ्रॉम दैट पर्टिकुलर ग्लास प्रिज्म. तो उसको ये कलर बैंड वहां पे ऑब्जर्व हुआ, जिसे हम लोग जनरली बोलते हैं विबग्योर. अब विबग्योर का यहाँ पर मतलब होता है, यू जस्ट फाइंड आउट द वॉयलेट कलर, इंडिगो कलर, ब्लू, ग्रीन, येलो, ऑरेंज एंड द रेड कलर. सो ही फाइंड आउट द सेवन लाइट, सो सेवन कलर्स ऑफ द लाइट ही जस्ट गोइंग टू बी ऑब्जर्व, बट ही इज नॉट गोइंग टू बी कम्प्लीटली श्योर. तो उसको यहाँ पे पता चला कि सन रेज, इसका मतलब जो व्हाइट लाइट जो सन से यहाँ पर आ रहा है, जब वो ग्लास प्रिज्म पे मतलब वो इंटरैक्ट किया, उसके बाद हमें ये सेवन कलर्स दिखाई दिए. बट ही वॉन्टेड टू कन्फर्म कि ये सारी चीजें जो हो रही है जस्ट बिकॉज ऑफ द व्हाइट लाइट, बिकॉज इट जस्ट लुक लाइक अ रेनबो, राइट. तो उसने क्या किया, अगेन ही जस्ट गोइंग टू टेक द अनदर ग्लास ऑफ द प्रिज्म एंड ही जस्ट गोइंग टू बी कीप अपसाइड डाउन टू द नेक्स्ट टू दिस फर्स्ट प्रिज्म एंड देन ही अगेन पासेस दिस एक्चुअली सेवन कलर ऑफ लाइट कंपोनेंट्स ऑफ द लाइट टूवर्ड्स द नेक्स्ट प्रिज्म एंड देन अगेन ही कलेक्टिंग द नेक्स्ट व्हाइट लाइट एग्जैक्टली फ्रॉम द सेकेंड प्रिज्म एंड ही कन्फर्म दैट डेफिनेटली कि ये जो हमें कलर बैंड यहाँ पे दिखाई दे रहे इज जस्ट बिकॉज ऑफ द व्हाइट लाइट. दिस इज हाउ द न्यूटन्स कैरिड आउट द फर्स्ट प्रिज्म एक्सपेरिमेंट. बट लेटर ऑन व्हाट विल हैपन फ्रॉम दिस एक्चुअली एक्सपेरिमेंट, ही केम टू नो दैट द वॉट एवर थिंग्स एंड द वॉट एवर कलर स्पेक्ट्रम वी विल गेट फ्रॉम दिस एक्चुअली एक्सपेरिमेंट इज जस्ट बिकॉज ऑफ द नेचर ऑफ द पार्टिकल्स. मतलब जो हमारे सनरेज के जो पार्टिकल्स है, ठीक है, उसकी वजह से हमें ये सारी चीजें मिल रही है. सो वी कैन कॉल इट एज अ कलर स्पेक्ट्रम ऑल्सो. ओके, बट आफ्टर दैट इन द अगेन, सो ये जो एक्सपेरिमेंट जनरली हम लोगों ने कैरिड आउट किया था इन द 17th सेंचुरी बाय द न्यूटन साइंटिस्ट, बट आफ्टर नाउ अगेन इन टू द 19th सेंचुरी इन टू द 1913 बोर कम इन टू द पिक्चर इन द सेम एक्सपेरिमेंट. देन What Bohr basically explained that now Bohr come to the next experiment. So Bohr ne kya kiya? He just trying to explain the nature of the wave. So he also going to be constructed one experiment and he found that ki आपका ये जो भी लाइट है इट इज नॉट एक्चुअली एक्ट एज अ पार्टिकल, इट इज अ पार्ट ऑफ द वेव. तो उसने क्या किया, ही जस्ट सपोज टू बी कैरिड आउट वन ऑफ द एक्सपेरिमेंट एंड ही जस्ट गोइंग टू बी मेड द what one of the wave model. So in the wave model he just constructed the two model over here and he just explained the interference and the corpuscle nature of the whatever wave. So usko pe matlab what Bohr basically wanted to confirm that suppose these are the two waves which is coming from the whatever actually light. Now when these two waves, okay, here will be the one of the okay consecutive minima and these are the consecutive maxima of the your what waves. When these two waves are going to be combined together, I'm just going to be add together, so you will get the larger wave. But again, if in this particular wave model if you just going to be looking at properly, then here these consecutive minima and these consecutive maxima of the first wave when we combine together they cancel to each other. तो ये यहाँ पे कैंसल हो रहा है, सो यू विल गेट द सिंगल लाइन. तो ये जो इंटरफेरेंस जो पैटर्न है वो किसने बताया आपको, बोर साइंटिस्ट ने. सो ही कंफर्म दैट दीज आर द पर्टिकुलर डायग्राम व्हेन वी कंबाइन द टू वेव्स एंड वी गेट द लार्जर वेव. तो उसे यहाँ पर हम लोग बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, वेर एज इन द सेकेंड एक्सपेरिमेंट यू विल गेट द डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस. सो टू मेंशन द एक्चुअली द कंस्ट्रक्टिव एंड द डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस वी रिक्वायर द वेव नेचर ऑफ द व्हाट यू आर लाइट. सो विथ रिस्पेक्ट टू वेव नेचर ऑफ द लाइट वी डेफिनेटली एक्सप्लेन. सो दीज थिंग्स आर गोइंग टू बी टॉकिंग अबाउट बाय द बोर साइंटिस्ट. मीन्स हियर द बोर साइंटिस्ट यूजेस द बल्क प्रॉपर्टीज ऑफ द लाइट. द वर्ड आई मेंशन ओवर हियर द बल्क प्रॉपर्टीज ऑफ द लाइट. तो मुझे अगर बल्क जो प्रॉपर्टीज है लाइक आपका जो इंटरफेरेंस पैटर्न अगर मुझे दिखाना है, डिफ्रैक्शन मुझे दिखाना है, रिफ्लेक्शन अगर मुझे बताना है, सो आई रिक्वायर द बल्क प्रॉपर्टीज ऑफ द लाइट टू थ्रू दैट आई जस्ट सपोज टू बी शो दिस इंटरफेरेंस पैटर्न. तो ये हमें पता चला बोर ने. देन अगेन इन द 19th सेंचुरी आफ्टर द बोर द आइंस्टाइन कमिंग टू द पिक्चर एंड आइंस्टाइन अगेन कैरिड आउट द नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट विच इज बेस्ड ऑन द फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट. अब ये एक्सपेरिमेंट सबको पता है. नाउ इन द फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वॉट एक्चुअली आइंस्टाइन कम विद द कंक्लूजन दैट ही जस्ट गोइंग टू बी फॉल्स ऑन टू द लाइट ऑन टू द मेटालिक सर्फेस एंड फ्रॉम दैट मेटालिक सर्फेसेज नाउ ही जस्ट सपोज टू बी इजेक्ट द इलेक्ट्रॉन फ्रॉम दैट मेटालिक सर्फेस. अब इस एक्सपेरिमेंट से क्या पता चला कि लाइट जब यहाँ पे मेटालिक सर्फेस से इंटरेक्शन हो रहा है उनका, सो विद द इंटरेक्शन यहाँ पे लाइट कंप्लीटली उसकी एनर्जी को डिस्ट्रॉय कर रहा है एंड दे
changing means they completely destroy the energy and they come up with the new energy, they eject the new electron. तो वहाँ पे कुछ तो chemical change हो रहा है. तो इस change को हम लोग अगर पूछे कि ये physical change है या फिर chemical change है, so definitely it is a one kind of the chemical change because we will get the new thing after losing the one thing. तो यहाँ पर वो electrons eject हो रहा है. so from this again photoelectric मतलब इफेक्ट से ये पता चला कि डेफिनेटली अगर ये ऐसे हो रहा है तो डेफिनेटली यहाँ पर कोई दो चीजें जब कोलाइड होगी तभी ये पॉसिबल है बिकॉज ये वन काइंड ऑफ द केमिकल चेंज है. सो अगेन आइंस्टाइन एक्सप्लेन कि नहीं, आपका जो भी लाइट है इट कंसिडर एज अ पार्टिकल बिकॉज ऑफ द टू पार्टिकल वेन कोलाइड विथ ईच अदर वी विल गेट दिस इफेक्ट फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट. सो अगेन आइंस्टाइन एक्सप्लेन दिस. देन आफ्टर फॉलो द आइंस्टाइन अगेन कम इन टू द पिक्चर द कॉम्प्टन. तो कॉम्प्टन ने यहाँ पर क्या एक्सपेरिमेंट किया जिसे हम लोग बोलते हैं कॉम्प्टन इफेक्ट. तो कॉम्प्टन इफेक्ट में हमें यह पता चला दैट वेन द एक्सरेज ओके वेन दीज एक्चुअली एक्सरे फॉल्स और इंटरैक्ट विद द इलेक्ट्रॉन. तो ये है मेरा इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन के साथ जब उसका इंटरैक्शन हुआ सो विथ रिस्पेक्ट टू द एनी वेवलेंथ, तो ये हुआ आपका इंसिडेंट वेवलेंथ. तो इंसिडेंट वेवलेंथ जो था जब उसने इलेक्ट्रॉन के साथ उसका इंटरैक्शन हुआ देन दे जस्ट गोइंग टू बी स्कैटर्ड. तो उनका क्या हुआ यहाँ पे स्कैटरिंग हुआ एंड आफ्टर द स्कैटरिंग द वॉट एवर वेवलेंथ वी जनरेट ओके उस वेवलेंथ की वैल्यू और इंसिडेंट वेवलेंथ की वैल्यू टोटली डिफरेंट है ठीक है. सो देर हैज टू बी सम ऑफ द चेंज इन वेवलेंथ और चेंज इन वेवलेंथ अगर यहाँ पे हमें फाइंड आउट हो रहा है सो डेफिनेटली चेंज इन वेवलेंथ इज नथिंग बट द चेंज इन द एनर्जी. मतलब यहाँ पे एनर्जी में भी कुछ ना कुछ चेंज हो रहा है. तो अगर ये सारी चीजें यहाँ पर हो रही है विद इंटरेक्शन सो डेफिनेटली जब आपके दो पार्टिकल्स कोलाइड होंगे यहाँ पर तो ही आपको ये इफेक्ट मिलने वाला है. सो विद द हेल्प ऑफ नाउ दिस फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एंड द क्वांटम इफेक्ट वी केम टू नो दैट लाइट विल बी एक्ट एज अ पार्टिकल. बट अगेन आइंस्टाइन कम टू नो विद दिस एक्चुअली टू एक्सपेरिमेंट से हमें पता चला कि लाइट विल बी एक्ट एज अ बॉर डेफिनेटली पार्टिकल. न्यूटन ने भी वही बोला बट बोर एक्सप्लेन दैट नो लाइट विल बी नॉट एक्ट एज अ पार्टिकल इट एक्ट एज अ वेव्स. अब इसके ऊपर फिर बाद में इन टू द 1920 द लुइस साइंटिस्ट, अब लास्ट में जो था लुइस साइंटिस्ट विल कन्फर्म ऑल दिस एक्सपेरिमेंट टूगेदर. लुइस साइंटिस्ट ने इन द 1920 वॉट ही कन्फर्म दैट लाइट विल बी एक्ट एज अ ड्यूअल इन नेचर. मतलब लाइट विल बी एक्ट एज अ पार्टिकल एंड लाइट ऑल्सो एक्ट एज अ वेव. सो इट डिपेंड्स अपॉन द एक्सपेरिमेंट दैट वॉट एक्सपेरिमेंट यू जस्ट हैव टू कैरी आउट. अगर हमें बल्ब प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट वी हैव टू स्टडी लाइक यूर डिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन एंड द इंटरफ्रेंस पैटर्न देन वी नीड टू गो विद द सच काइंड ऑफ द वेव मॉडल. तो उसे हम लोग वहां पे बोलेंगे वेव. बट वेन वी नीड टू कैरी आउट सच काइंड ऑफ द एक्सपेरिमेंट लाइक फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कॉम्प्टन इफेक्ट अगर ये सारी चीजें हमें समझनी है या फिर हमें कोई कलर स्पेक्ट्रम समझना है सो वी नीड टू कंसिडर लाइट एज अ पार्टिकल. सो लुइस कन्फर्म दैट द ड्यूअलिटी नेचर ऑफ द वेव्स दैट वेव विल बी एक्ट एज अ ड्यूअल इन नेचर. मतलब वेव जो होता है हमारा वो वेव्स भी है एंड पार्टिकल भी है. तो ये किसने कन्फर्म किया लुइस. अब ये जो है मान लीजिए नोइंगली और अननोइंगली हमें ऑलरेडी पता है बट ओनली कन्फर्म बाय द लुइस साइंटिस्ट. अब ये कैसे तो आपको पता होगा इन योर डेली रूटीन यू ऑलरेडी परफॉर्म द सो मेनी ऑर्गेनिक एक्सपेरिमेंट इन लैबोरेटरी. तो आपको पता है आप एक फ्लेम टेस्ट करते हो तो जनरली फ्लेम टेस्ट में आपको क्या करना होता है यू जस्ट सपोज टू टेक द एनी ऑर्गेनिक कंपाउंड ओके एंड यू जस्ट गोइंग टू बी टेक ऑन टू द प्लेटिनम वायर एंड जस्ट इंट्रोड्यूस इन टू द फ्लेम. तो फ्लेम में इंट्रोड्यूस करने के बाद NaCl जो कंपाउंड है यू जस्ट सपोज टू गिव यू द येलो कलर फ्लेम. कॉपर क्लोराइड अगर मैंने लिया तो आपको यहाँ पे ब्लू कलर फ्लेम मिलता है. नाउ दिस येलो कलर फ्लेम एंड द ब्लू कलर फ्लेम इफ आई जस्ट सपोज टू टेक द येलो कलर फ्लेम स्पेक्ट्रा सो यू विल गेट द येलो कलर लाइन. तो यहाँ पे जो कलर है ना तो ये जो स्पेक्ट्रम जो है फ्लेम टेस्ट का इफ आई एम जस्ट गोइंग टू बी मैच विद दिस एक्चुअली कलर स्पेक्ट्रम ठीक है तो एक्जैक्टली येलो कलर के साथ मैच करता है. तो ये सारी जो चीजें होती है जिसे हम लोग समटाइम्स सोलर स्पेक्ट्रम भी बोलते हैं तो ये सारी चीजें हमें यहाँ से कंफर्म होता है एंड देन वी एबल टू आइडेंटिफाई द विच एलिमेंट्स आर देयर. तो अननोन जो एलिमेंट्स है वो भी फाइंड करने के लिए ये हमें सोलर स्पेक्ट्रम और वी कैन से द कलर स्पेक्ट्रम विल बी द वेरी हेल्पफुल जिसे हम लोग बोलते हैं डार्क लाइंस. तो ये कलर जब स्पेक्ट्रम आपको यहाँ पे आपने शायद से देखा होगा ये लाइन स्पेक्ट्रम है तो ऐसे आपको यहाँ पे डार्क लाइंस मिलता है. सो दैट डार्क लाइंस इंडिकेट्स द प्रेजेंस ऑफ द एलिमेंट. तो हमें पता चलता है कि यस दिस येलो कलर लाइट जस्ट बिकॉज ऑफ द सोडियम एलिमेंट ओके. सो दिस इज हाउ दिस एक्चुअली स्पेक्ट्रम विल बी द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो दिस इज हाउ योर लाइट विच इज नथिंग बट द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एंड द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक
मैग्नेटिक वेव्स. तो हमें पता चला कि लाइट हमारा वेव्स की तरह भी एक्ट होता है एंड पार्टिकल की तरह भी एक्ट होता है. डिपेंड करता है कि हमारा एक्सपेरिमेंट हम लोग कौन सा कैरिड आउट करते हैं. सो दैट्स व्हाई हियर द वेव विल बी एक्ट्स एज अ ड्यूअल इन नेचर. दीज थिंग्स आर गोइंग टू बी कन्फर्म. अब हम लोग मूव करते हैं लाइट के दूसरे पैरामीटर के ऊपर, जिसमें हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड के बारे में. अब इनका कनेक्शन क्या है वेव्स के साथ? डेफिनेटली ये वेव के साथ ही कनेक्टेड है. तो अभी तो और हम लोग आगे जाके और डीपली थोड़ा स्टडी करते हैं, ठीक है? वी मूव मोर फर्दर इन डिटेल. अब आगे जाके देखो, यहां तक आपने देखा कि हमें वेव्स की तरह यहाँ पे कुछ डायग्राम मिला. अब ये वेव्स कैसे जनरेट होते हैं ये हमें जानना है. तो जैसे कि वेव्स हमें पता चला, अब हमने अगर ये टू वर्ड्स को डिफरेंशिएट किया तो ये वर्ड है इलेक्ट्रिक, दिस वर्ड विल बी एक्ट्स एज अ मैग्नेटिक. अब इलेक्ट्रिक का मतलब होता है इट इज यू हैव टू कंसिडर नाउ फिजिकल सम ऑफ द पार्ट दैट इलेक्ट्रिक चार्ज. अब जब हम लोग इलेक्ट्रिक चार्ज करते हैं कंसिडर, देन दिस इलेक्ट्रिक चार्ज विल बी एसोसिएट विद द इलेक्ट्रिक एनवायरमेंट सराउंडिंग टू इट, ठीक है? अब आपको यहाँ पे जो ये जो थ्योरी स्टडी करना है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, एक्चुअली दिस थ्योरी कम्प्लीटली वी हैव टू कंसिडर, वी हैव टू अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ द ऑसिलेटिंग थ्योरी इन द स्पेस, बिकॉज दिस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स विल बी ऑसिलेट इन द स्पेस. ये बेसिक डेफिनेशन. सो लाइट विच इज नथिंग बट द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. व्हाट आई एम सेइंग, लाइट इज नथिंग बट द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स विच ऑसिलेट इन टू द स्पेस. अब वो कैसे हो रहा है देखो, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल दीज आर द एक्चुअली वॉट यू आर. आपको पेंडुलम पता होगा, या फॉर एग्जाम्पल बेबी स्विंग. आप अगर देखो कि बेबी स्विंग में हम लोग जितना एनर्जी लगाते हैं उतना ही वो क्या होता है, फोर्सफुली दे रन टू हियर एंड देयर, ठीक है? सपोज दीज आर नाउ आई एम जस्ट गोइंग टू बी टेकिंग द पेंडुलम, ठीक है? इफ आई एम जस्ट सपोज टू वॉट गिव द प्रेशर और एनी एनर्जी, देन दीज गिव राइज टू हियर एंड हियर एंड हियर. तो उनका डायरेक्शन इतना ही होता है, ठीक है? सो इट इज डिपेंडिंग अपॉन द सोर्स, इट इज डिपेंडिंग अपॉन द एनर्जी. सो इन द सेम वे आपके पास अब यहाँ पे दो ही पॉसिबिलिटी है. सपोज दीज आर द योर एटम्स और द पार्टिकल्स, ओके? तो ये जब आपके लाइट के साथ इंटरैक्ट, दीज आर द लाइट, तो उसके दो ही पॉसिबिलिटी. एक होता है टू एंड फ्रो, तो ये फिजिक वर्ड है. टू का मतलब होता है अप एंड फ्रो का मतलब होता है यहाँ पे डाउन. टू फ्रो हम लोग बोलते हैं जनरली. सो दीज आर द एक्चुअली डायरेक्शन ऑफ द मोशन, मीन दीज आर द एक्चुअली एक्सेलरेशन ऑफ योर पार्टिकल. एक तो ऊपर जाएंगे या फिर नीचे आएंगे, टू टू फ्रो यही होगा. और सेकेंड जो होता है इसे हम लोग बोलते हैं जनरली इलेक्ट्रिक फील्ड एंड द मैग्नेटिक फील्ड आर एग्जैक्टली परपेंडिकुलर टू ईच अदर विथ रिस्पेक्ट टू अवर डायरेक्शन ऑफ द प्रोपोगेशन. तो जैसे आपका इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड परपेंडिकुलर इन नेचर होता है, उसके एग्जैक्टली अपोजिटली आपका पाथ ऑफ लाइट वहां पे होता है, ठीक है? अब ये चीजें हमको कहां से पता चली, वाई इट शुड बी स्ट्रेट लाइन पाथ एंड वाई दे शुड बी परपेंडिकुलर इन ईच अदर, ये समझने के लिए हमें एग्जैक्टली ये मॉड्यूल दोनों समझने के लिए पता होना चाहिए एग्जैक्टली द यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन ऑफ द वॉट. तो उसके लिए हम यहाँ पर कंसिडर करें दीज आर द एटम ऑफ पार्टिकल. तो डेफिनेटली सपोज दीज आर द एटम स्ट्रक्चर, जिसमें पॉजिटिव ये हुआ आपका न्यूक्लियस मतलब प्रोटॉन, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होते हैं आपके सराउंडिंग में. अब यहाँ पे स्टूडेंट क्या होता है, व्हेन दिस पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन चार्ज, दिस व्हेन इलेक्ट्रॉन्स आर गोइंग टू बी मूव इनटू दिस ऑर्बिट, व्हाट विल हैपन, दिस इलेक्ट्रॉन हैज इट्स ओन वेलोसिटी टू मूव. तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आना चाहता है, बट व्हाट विल हैपन, जस्ट बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ द प्रोटॉन इन द न्यूक्लियस, दिस नाउ चार्जेस विल बी पुल दिस इलेक्ट्रॉन टुवर्ड्स इटसेल्फ. तो यहाँ पे एक अट्रैक्शन, इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन जनरेट होता है. जनरली उस फोर्स को यहाँ पर हम लोग बोलते हैं सेंट्रीपेटल फोर्स, ओके? तो आई होप सो दिस एक्चुअली सेंट्रीपेटल फोर्स आपने ऑलरेडी 8th एंड 9th स्टैंडर्ड में स्टडी किया होगा. जस्ट डोंट वांट टू अगेन गो विद द इन डिटेल. तो ये सेंट्रीपेटल फोर्स यहाँ पे जनरेट हुआ. सो दीज आर द एक्चुअली वॉट मूविंग वेलोसिटी ऑफ द इलेक्ट्रॉन ओवर हियर एंड दीज आर द सेंट्रीपेटल फोर्स. नाउ जस्ट बिकॉज ऑफ द टेंजेंशियल कंपोनेंट आर जस्ट गोइंग टू बी over here are just going to be introduced and they are just going to be moving here in this direction. So because of actually these force and because of this actually attraction, electron nahi yahan par jata, electron nahi yahan par aa raha, electron aapka exactly jayega tangential component exactly 90 angle jo hota hai beech mein se niklega, because wo yahan par bhi electron ko kheench raha hai, electron yahan par bhi jana chahta hai. To ab yahan par jaye ya yahan par jaye to electron beech mein se niklega, exactly simple as that. तो ये मैं सिर्फ हाइपोथेटिकल लैंग्वेज में स्टूडेंट आपको बता रही हूँ, देर इज नो एनी थ्योरेटिकल. तो हाइपोथेटिकल मतलब ये क्यों चीजें यहाँ पे कंस्ट्रक्ट कैसे हुई उसका सिर्फ रीजन बता रही हूँ, ठीक है? अब इसके बाद इन डिटेल आप अगर ये यहाँ पर जा रहा है, फिर ये यहाँ से यहाँ पर आएगा, यहाँ से यहाँ पर आएगा, तो ये जो जा रहा है तो ये कौन सा पाथ है, ये कौन सा पाथ दिखाई दे रहा है, ये सर्कुलर पाथ हो रहा है, बराबर? तो इसके लिए इसको हम लोग बोलते हैं यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. और जिसके डेली लाइफ अगर एग्जाम्पल की बात करें तो आप डेली लाइफ में देखते हो आपका घर में जो फैन जो होते हैं दे आर गोइंग टू बी रोटेट इन सर्कुलर मोशन. तो
उसमें आप देखते हो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. इवन दो आपका जब आप गार्डन्स में वगैरह जाते हो तो वहां पे जो हॉर्स जो राइडिंग होती है जो सर्कुलर मोशन में होता है, तो वो भी आपका यूसीएम का ही एग्जाम्पल है, नथिंग है. अब ये जब व्हाइल यू आर गोइंग टू बी अंडरस्टैंडिंग दिस डायग्राम विथ रिस्पेक्ट टू वेव मॉडल, हियर आपको ये पता चलता है कि आपका यहाँ पर सिर्फ डायरेक्शन चेंज हो रहा है, उसका मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होता. विथ रिस्पेक्ट टू मास, अगर इस इलेक्ट्रॉन के बारे में बात करो तो ये सिर्फ डायरेक्शन यहाँ पे चेंज करता है, उसका मैग्नीट्यूड नहीं. तो ये चीज आपको यहाँ पे प्रॉपरली याद करनी. तो जब ये विथ रिस्पेक्ट टू जब ये चेंज जब होता है देन दे चेंज द डायरेक्शन दे एक्चुअली कंप्लीटली ट्रांसफर द वे विथ रिस्पेक्ट टू इलेक्ट्रिक. बिकॉज अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड दोनों कंसिडर करना है. अगर वो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज कर रहा है, ठीक है, इफ दे चेंजेस द इलेक्ट्रिक फील्ड, इफ दे चेंज द डायरेक्शन मीन डेफिनेटली दे चेंज द वॉट देयर मैग्नीट्यूड फील्ड मैग्नेटिक फील्ड ऑल्सो. तो देख लीजिए, तो पहले यहाँ से यहाँ गया सो वी विल गेट द फर्स्ट लूप, फिर वो यहाँ से यहाँ गया वी विल गेट द सेकेंड लूप, फिर वो यहाँ से यहाँ गया फिर वो यहाँ से. सो दिस इज हाउ वी विल गेट द वेव्स. अब आपको पता चला कि ये वेव्स कहाँ से जनरेट हुआ, ठीक है. सो दीज आर द एक्चुअली फर्स्ट पॉइंट, मतलब ठीक है जहां से वो क्या कर रहा है, वेव्स कर रहा है. तो ये इसको हम लोग कंसिडर करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड. अब इलेक्ट्रिक फील्ड अगर चेंज हो रहा है तो डेफिनेटली उसका मैग्नेटिक फील्ड भी तो आया पिक्चर में. तो मैग्नेटिक फील्ड होता है एग्जैक्टली उसके अपोजिट, जिसे हम लोग बोलते हैं वॉट, ठीक है. तो मैग्नेटिक फील्ड एग्जैक्टली उसके अपोजिट यहां से जाएगा, ठीक है. तो इसको मैं कंसीडर करती हूँ मैग्नेटिक फील्ड एरिया, ठीक है. तो ये हुआ आपका मैग्नेटिक फील्ड. नाउ दिस इलेक्ट्रिक फील्ड एंड द मैग्नेटिक फील्ड हैज टू बी परपेंडिकुलर टू ईच अदर विथ रिस्पेक्ट टू डायरेक्शन ऑफ द प्रोपोगेशन. तो ऐसे हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड को यहाँ पर ड्रॉ करते हैं. एंड दिस इज हाउ नाउ दिस वेव्स आर गोइंग टू बी कंसिडर. बट वेन वी आर गोइंग टू बी कैरिड आउट द इंटरफेरेंस पैटर्न, तो उसमें हमें एक ही वेव्स को कंसीडर करना होता है, तो जिसमें हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड को हमेशा कंसीडर करते हैं, ठीक है. और इलेक्ट्रिक फील्ड अगर पिक्चर में आता है सो इन दैट वी हैव टू कंसीडर द साइन. तो थोड़ा मैथमेटिक्स हुआ, तो हम लोग इसको जनरली साइन इस रीडिंग में कंसीडर करते हैं, ठीक है. तो ये पार्ट हुआ थोड़ा सा मैथमेटिक्स, ठीक है. सो दिस इज हाउ वी कंस्ट्रक्टेड द वेव मॉडल ओवर हियर. आई होप सो नाउ यू शुड कंप्लीटली अंडरस्टैंड कि ये वेव्स कहाँ से आए, ये कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं, वो कैसे बनाते हैं, ठीक है. अब हम लोग थोड़ा और डिटेल में जाते हैं. हम लोग अभी स्पेक्ट्रोस्कोपी में बारे में बात करते हैं कि स्पेक्ट्रोस्कोपी इसमें कैसे. अब जैसे कि लाइट हमें पता चला, तो जनरली क्या होता है व्हेन दिस वेव्स आर गोइंग टू बी कमिंग आउट. अब ये क्यों कमिंग आउट हो रहा है ये आपको पता चला एग्जैक्टली क्या हो रहा है. तो देखो पहले तो ये ऐसे जा रहा है ऐसे जा रहा है ऐसे जा रहा है ऐसे जा रहा है. अब ये कैसे डिपेंड करता है स्टूडेंट, इतना पता है कि जितना ज्यादा आपका ऑसिलेशन होगा, मतलब जितना ज्यादा ये एसिलेशन, सो दिस एक्चुअली वर्टिकल. सो यहाँ पे मैंने प्लॉट बनाया तो वी कैन कंसिडर एज इस वाई एक्सिस, और एक्स एक्सिस हम लोग समझते हैं दिस इज द पाथ ऑफ योर प्रोपोगेशन लाइट्स, ठीक है. अब ये जनरली होता है आपका मोशन, मतलब ये नथिंग बट इसे हम लोग बोलेंगे स्टूडेंट एम्पलीट्यूड, ठीक है. तो ये वो आपका एम्पलीट्यूड मतलब रिस्पॉन्स. तो ये अप एंड डाउन और यहाँ पे वेव. अब ये यहाँ पे वन थिंग यू हैव टू मेक श्योर, अगर मैंने मान लीजिए मैंने जितना ज्यादा स्पीड ली, मतलब अगर मुझे ये मेरा कंसिडर करो कि ये मेरी वर्टिकल है, तो इसको मैंने जितना फास्ट अगर मुझे ज्यादा मैंने उसको एनर्जी दी, तो अगर मैंने उसको जितना ज्यादा एनर्जी दी तो जो भी मेरे वर्टिकल जो है मेरा इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड वो भी तो ज्यादा वहां पे वाइब्रेट करेंगे, वो भी तो ज्यादा ही करेंगे. अगर मान लीजिए मैंने एक्सेलरेशन जो है मेरे पार्टिकल का वो स्लोली मैंने स्टार्ट करा, ठीक है. तो अगर एक्सेलरेशन स्लो है तो डेफिनेटली इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड ऑल्सो गोइंग टू बी वेरी स्लो. सो विथ रिस्पेक्ट टू दिस एक्चुअली एक्सेलरेशन ऑफ योर पार्टिकल दिस वेव्स आर गोइंग टू बी जनरेटेड. तो इसका मतलब है कि मतलब मैंने अगर ज्यादा एनर्जी यहाँ पर उसको प्रोवाइड करी विथ रिस्पेक्ट टू हाई एनर्जी, तो यहाँ पे वो रैपिड चेंज होगा. तो दिस एक्चुअली चेंज हियर टू हियर इंडिकेट्स द रैपिड चेंज मींस विथ रिस्पेक्ट टू हाई एनर्जी. तो अगर मैंने उसकी एनर्जी कम कर दी इफ आई जस्ट सपोज टू प्रोवाइड द लो एनर्जी, सो डेफिनेटली द इलेक्ट्रिक फील्ड एंड द मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो ये वेव जनरेट हो रहे वो यहाँ पर क्या होंगे, अभी स्लो चेंज प्रोवाइड करेंगे, ठीक है. तो ये स्लो चेंज एंड रैपिड चेंज डिपेंड करता है विथ रिस्पेक्ट टू एनर्जी, दैट हाउ मच अमाउंट ऑफ द एनर्जी यू जस्ट गोइंग टू बी सप्लाई टू दिस एक्चुअली पार्टिकल. सो डिपेंडिंग ऑन दैट यू जस्ट गोइंग टू बी क्रिएट द वेव. तो अगर ये यहाँ पे रैपिड चेंज हो रहा है यहाँ पे स्लो चेंज हो रहा है, तो डेफिनेटली अगर यहाँ पर एनर्जी है तो विथ रिस्पेक्ट टू फ्रीक्वेंसी अगर बात करूं तो ये यहाँ पे फ्रीक्वेंसी उसकी क्या हो गई, डेफिनेटली हाई होने वाली है, ठीक है. अब यहाँ पे बात करते हैं कि नंबर ऑफ वेव्स यहाँ पर जनरली कितने होते विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, ओके विथ रिस्पेक्ट टू दिस डिस्टेंस. तो आप अगर यहाँ पे बात करोगे दिस कॉन्सिक्यूटिव, ओके, तो दीज आर द एक्चुअली वेव, तो दीज आर द कॉन्सिक्यूटिव मैक्सिमा. तो जब हम लोग ये दो कॉन्सिक्यूटिव मैक्सिमा को यहाँ पर एड करते हैं उसे हम लोग बोलते हैं जनरली लैम्बडा, मतलब वेवलेंथ. वेवलेंथ जनरली डेजिग्नेटेड एज व्हाट यूर
दिस लैम्बडा सिंबल. तो वेवलेंथ का मतलब यहाँ पर यह होता है दिस आर द एक्चुअली डिस्टेंस बिटवीन द टू कॉन्जिकेटिव मैक्सिमा और वी कैन से द टू कॉन्जिकेटिव मिनिमा. तो वो होता है आपका वन वेवलेंथ मतलब नंबर ऑफ वेवलेंथ कि एक जो वेव्स जो है कंप्लीट कितने टाइम में हो रहा है. आई होप सो यू शुड अंडरस्टैंड. उसे हम लोग बोलते हैं वेवलेंथ. वेवलेंथ का मतलब है कि एक वेव कितने टाइम में कंप्लीट हो रहा है, ठीक है, उसे बोलेंगे हम लोग वेवलेंथ. तो अगर आपकी एनर्जी ज्यादा है तो उसका मतलब यहाँ पे आपकी क्या है, वेवलेंथ आपका लो है. और अगर आपकी यहाँ पे एनर्जी स्लो है, आपकी फ्रिक्वेंसी लो है, तो वहां पे आपकी वेवलेंथ क्या होगी, ज्यादा होगी. डेफिनेटली आप अगर यहाँ पर देखोगे वेवलेंथ यहाँ पे क्या है, एनर्जी ज्यादा होने की वजह से यहाँ पे वेव्स कितने बने, यहाँ पे देखो कम हो रहे तो लो होगा. बट अगर यहाँ पे मैंने एनर्जी को लो किया, फ्रिक्वेंसी को लो किया, तो यहाँ पे मेरा ये जो डिस्टेंस है वो क्या यहाँ पर बढ़ रहा है. इसका मतलब यहाँ पे मेरी वेवलेंथ क्या है, डेफिनेटली हाई होने वाली है. सो दिस इज हाउ यू हैव टू सिंपली अंडरस्टैंड. एंड नाउ विथ रिस्पेक्ट टू दिस एक्चुअली बोर साइंटिस्ट एक्सप्लेन द अ वेरी बेसिक इक्वेशन. मैथमेटिकल नाउ पार्ट आर गोइंग टू बी कमिंग टू द पिक्चर. एंड देन बोर फर्स्ट टाइम एक्सप्लेन द दिस एक्चुअली द एनर्जी वेवलेंथ frequency and the wave number relationship in between that what is exactly. So he explained that the energy is nothing but the h nu. मतलब एनर्जी का जो डायरेक्ट रिलेशन है विद द फ्रिक्वेंसी तो ये होता है h इज इक्वल टू h nu, जहां पर h मतलब आपका होता है स्टूडेंट प्लैंक्स कॉन्स्टेंट. ये क्या आपका प्लैंक्स कॉन्स्टेंट जिसकी वैल्यू होती है 6.626 × 10⁻³⁴ जूल सेकेंड. अब न्यू का मतलब होता है न्यू मतलब फ्रिक्वेंसी विच इज नथिंग बट दी वॉट रिलेशनशिप बिटवीन द डायरेक्टली वेवलेंथ एंड द स्पीड ऑफ द लाइट. तो जो अगर हम लोगों ने पूरा इक्वेशन अगर मैंने इसका सॉल्व किया तो हमें मिलता है E इज इक्वल टू एच सी अपॉन वेवलेंथ. तो सी यहाँ पर ही आपकी स्पीड ऑफ लाइट विच आर हैविंग वैल्यू 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड. सो दिस इज हाउ बाई यूजिंग दिस नाउ मैथमेटिकल इक्वेशन वी आर गोइंग टू इजिली कैलकुलेट द एनर्जी फ्रिक्वेंसी एंड द वेवलेंथ एंड द स्पीड ऑफ द लाइट मीन्स लाइट ऑफ द प्रोपोगेशन इन टू द स्पेस वी कैन इजिली डिरेक्ट. तो जिसे E इज इक्वल टू एच में जो इक्वेशन मिला इसे हम लोग बोलते हैं बोर्स एक्चुअली एक्सप्रेशन. उन्होंने फर्स्ट टाइम में हमें भेजा. अब ये चीजें कहाँ से पता चली, वेन ही जस्ट सपोज टू बी कैरिड आउट द एक्सपेरिमेंट दैट वेन यूर लाइट ओके वेन यू आर दिस एक्चुअली लाइट इंटरैक्ट विद द सैंपल तो डेफिनेटली क्या होगा, एब्जॉर्प्शन और एमिशन विल बी टेकिंग प्लेस. सो वॉट बोर कंक्लूडेड दैट सो दीज आर द एक्चुअली एटम ऑफ द पार्टिकल प्रेजेंट ओवर हियर. सो दीज एक्चुअली एटम ऑफ पार्टिकल वेन एब्जॉर्ब द लाइट देन ही जस्ट गोइंग टू बी वॉट एक्साइटेड टू द हायर एनर्जी लेवल. तो इसे हम लोग बोलते हैं ग्राउंड स्टेट एक्साइटेड. सो वॉट बोर कम टू नो कि ये जो इनिशियल लेवल है ये मेरी इनिशियल एनर्जी, ये मेरी फाइनल एनर्जी. सो वेन आई एम जस्ट गोइंग टू बी सब्सट्रैक्टिंग दिस बोथ द वैल्यू तो इनका जो भी रिजल्ट होगा टोटल जो एनर्जी होगी उसे हम लोग बोलते हैं यहाँ पर डेल्टा ई. एंड दिस एक्चुअली विच इज नथिंग बट दी क्वांटिटी ऑफ द वन फोटोन. तो वन क्वांटा विच इज नथिंग बट दी वॉट यू आर डेल्टा ई तो जिसे उन्होंने नाम दिया है यहाँ पे फोटोन. तो ये होता है वन फोटोन एनर्जी. तो इतनी एनर्जी रिक्वायर्ड होती है, ठीक है. सो दिस इज हाउ बोर्स आर गोइंग टू बी टोटली एक्सप्लेन. नाउ आफ्टर अंडरस्टैंडिंग दी कंप्लीटली व्हाट द टू थिंग्स. तो अभी तक हम लोगों ने सिर्फ स्टडी किया लाइट के बारे में, अब हम लोग डिटेल में स्टडी करते हैं किसके बारे में, मैटर के बारे में. अब हमें यह पता चला कि लाइट जो है हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है. वेव जो है हमारा ड्यूअल इन नेचर है, समटाइम इट एक्ट्स एज अ वेव समटाइम इट एक्ट्स एज अ पार्टिकल ऑल्सो डिपेंडिंग अपॉन द सो मेनी एक्सपेरिमेंट. एंड हियर इज द प्रूफ हाउ दे आर गोइंग टू बी कंस्ट्रक्ट द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम एंड एवरीथिंग एंड हाउ इज द रिलेशन बिटवीन द एनर्जी वेवलेंथ एंड फ्रीक्वेंसी. अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर सेकेंड जो कंपोनेंट है आपके स्पेक्ट्रोस्कोपी में वो होता है मैटर. अब मैटर में आपको ये पता है व्हेन वी टॉकिंग अबाउट द मैटर इन योर सराउंडिंग एंटायर थिंग यू एंड मी आल्सो वी आर आल्सो पार्ट ऑफ द मैटर ओनली. तो मैटर में हम लोग यहाँ पे पॉसिबिलिटी देखते हैं. एक तो यहाँ पे दो पर्सन डिफरेंट है ए एंड बी, दे आर शेयरिंग इक्वल इलेक्ट्रॉन तो उसे हम लोग बोलेंगे कोवेलेंट बॉन्ड. यहाँ पर सेम पर्सन है सेम मतलब मान लीजिए मेल टू मेल और फीमेल टू फीमेल अगर कॉम्बिनेशन करते हैं दे अगेन शेयरिंग द सेम इलेक्ट्रॉन इक्वली शेयर तो ये हुआ अगेन अगेन द एग्जांपल ऑफ द कोवेलेंट बॉन्ड. एंड सेकेंड यहाँ पर मान लीजिए दैट बी विल बी पुल एंटायर इलेक्ट्रॉन टुवर्ड इटसेल्फ और ए के पास अभी इलेक्ट्रॉन नहीं तो इसका मतलब ये है आपका इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एटम. बिकॉज ऑफ दिस इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एटम ही इज नाउ गोइंग टू बी जनरेटिंग द पार्शियल नेगेटिव चार्ज ऑन द हेड एंड ही इज जनरेटिंग पार्शियल पॉजिटिव चार्ज ऑन द हेड. सो दीज आर द ओनली टू पॉसिबिलिटी. तो यहाँ पर बेसिकली मैटर में हम लोग बोल सकते हैं कि एक आपका पोलर इन नेचर है, इसे हम लोग बोलेंगे नॉन पोलर इन नेचर. नाउ ओवर हियर डिपेंडिंग अपॉन द नेचर ऑफ द मैटर वेदर इट्स अ नॉन पोलर एंड द पोलर कंपाउंड वी आर नाउ गोइंग टू क्रिएट द योर
electromagnetic radiation part. Now how the electromagnetic radiation are going to be generated? So to understand this, we have to need to understand the quantization means quantum mechanics part over here. So in the quantum mechanics, we study in detail the energy levels. Okay, energy levels or energy states of the your molecules and atom of particles of the molecules, sab apne study kiya hua. The energy level mein hame ye pata hai ki they has to be supposed to be present into the stationary state. Okay, and in the stationary state, when they are going to be jumping from the what your lower energy state to the higher energy state, then here will be the absorption are going to be taking place, and when they again coming back to the lower energy state, to ise hum log bolte hain emission. ठीक है, सो दीज आर द टू प्रोसेस. तो ये हम लोगों ने ऑलरेडी स्टडी किया है एनर्जी स्टेट. तो इसमें आपका क्वांटाइजेशन इज गोइंग टू बी मोस्ट इम्पोर्टेंट. एंड नाउ ड्यू टू दिस विथ रिस्पेक्ट टू क्वांटाइजेशन ऑफ योर एनर्जी मैटर्स, वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस कंप्लीट थ्योरी. अब यहाँ पे देख लीजिए, दीज आर द पॉसिबिलिटी. तो यहाँ पे मान लीजिए मैंने ये दो मॉडल यहाँ पे बनाए, दिस इज माई ए मॉलिक्यूल एंड दिस विल बी माई बी मॉलिक्यूल, हम लोग कंसिडर करते हैं. अब इनमें दोनों के बीच में है डबल बॉन्ड, तो जिसे फॉर एग्जाम्पल हम लोग इसको सी डबल बॉन्ड सी कंसिडर करें, सी डबल बॉन्ड एस कंसिडर करें, जो मर्जी एग्जाम्पल आपका वो आप यहाँ पे कंसिडर कर लो. तो यहाँ पे मैंने दो लिए. अब यहाँ पे क्या है, बीच में आपका प्रोटॉन है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है. अब इनका यहाँ पे जब वो रोटेट करते हैं यहाँ पर, तो उनका खुद का भी यहाँ पे रोटेशन होता है अलोंग विद दी, दे रोटेट विद दी व्हाट सराउंडिंग. तो ये सबको पता है, सन थ्योरी आपने पढ़ा होगा. सन जब सन के बाजू में जब रोटेशन होता है वो क्या थ्योरी, वो बच्चों को भी पता है, वो हम लोग बात नहीं करेंगे. बट अब यहाँ पे हमें क्या समझना है विथ रिस्पेक्ट टू दिस मैटर, व्हाट विल हैपन. अब देखो यहाँ पे दे आर इक्वली शेयर द इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर भी उसके आउटर इलेक्ट्रॉन्स है, बी के भी यहाँ पे आउटर इलेक्ट्रॉन्स है. तो जनरली पाई जो होते हैं उसके लैटरल बॉन्ड होते हैं, सिग्मा हमेशा होता है एक्सियल बॉन्ड में. तो फर्स्ट पॉसिबिलिटी क्या है कि अगर मान लीजिए कोई लाइट है, व्हेन व्हाट फॉल्स ऑन टू द सैंपल, तो सैंपल में आपका ये कोई मॉलिक्यूल है. अब मॉलिक्यूल जब है, तो जब लाइट यहाँ पे आ रही है, तो फर्स्ट पॉसिबिलिटी क्या है, दे जस्ट हैज टू बी ब्रेक डाउन दी दिस बॉन्ड. सेकेंड पॉसिबिलिटी है कि वो पाई बॉन्ड को ब्रेक कर सा, बिकॉज पाई बॉन्ड्स आर गोइंग टू बी वीकर इन नेचर. या फिर पॉसिबिलिटी कि ये आउटर जो इलेक्ट्रॉन है उनके साथ उनका इंटरेक्शन हो, दे स्टार्ट टू स्ट्रेचिंग, तो वहां पे वाइब्रेशन हो. या फिर नेक्स्ट पॉसिबिलिटी ये है कि अगर वो डायरेक्टली इस आउटर इलेक्ट्रॉन के साथ वो अगर ये कर रहा है, तो वहां पे रोटेशन वो स्टार्ट करें. ठीक है, सो देयर हैज टू बी सो मेनी पॉसिबिलिटी. नाउ डिपेंडिंग अपॉन दिस पॉसिबिलिटी, तो ये पॉसिबिलिटी समझने के लिए यहाँ पे हमें कंप्लीटली अंडरस्टैंड करना है कि वहां पे हम लोग कितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी वहां पे ट्रांसफर करें. ठीक है, अब इस अंडरस्टैंडिंग के लिए क्या हो रहा है, अब यहाँ पे देख लीजिए. मान लीजिए अगर यहाँ पर मैंने ज्यादा एनर्जी वहां पर अगर मैंने सप्लाई की, क्या मैंने बोला कि अगर हम लोगों ने यहाँ पर उसको ज्यादा एनर्जी सप्लाई करी, तो सबसे पहले देख लीजिए, तो यहाँ पर हम लोग वेव्स बनाते हैं. ठीक है, तो यहाँ पर पहले फास्ट, थोड़ा रैपिड, देन स्लो स्लो. ठीक है, तो ये मेरा इलेक्ट्रोमैग्नेट, तो यहाँ पे सबसे ज्यादा एनर्जी, तो यहाँ से देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन कैसे बना. तो यहाँ पे सबसे पहले सीरीज को बाहर रटने की कुछ जरूरत नहीं है. तो यहाँ पे सबसे पहले जो आता है वो आता है आपका गामा रे, फिर आता है एक्स रे, फिर यहाँ पर आएगा आपका यूवी विजिबल, विजिबल इज नथिंग बट द वेव ग्योर, देन आपका यहाँ पे आएगा आईआर, फिर कम इन टू द पिक्चर माइक्रोवेव, एंड देन लास्टली रेडियो वेव. अब देखो गामा रे का मतलब है यहाँ पे सबसे ज्यादा एनर्जी है, ज्यादा एनर्जी है, इसका मतलब वो क्या करेगा, यहाँ पे जो मेरा मॉलिक्यूल है वो डायरेक्टली ये क्या कर सकता है कि जो मेरा कोर जो इलेक्ट्रॉन है वो इसके साथ भी इंटरेक्शन कर सकता है. तो ज्यादा एनर्जी है मतलब वो कोर इलेक्ट्रॉन को भी सीधे से क्या कर सकता है, रिमूव कर सकता है, उसके साथ इंटरेक्शन कर सकता है. व्हेन दिस लाइट फॉल्स ऑन टू दिस मॉलिक्यूल, तो ये पॉसिबिलिटी, तो वो हम लोग यहाँ पर स्टडी करते हैं गामा रे में. बिकॉज अब मान लीजिए और थोड़ा आगे जाए और मेरी थोड़ी एनर्जी वहां पर कम हो गई, एनर्जी कम हुई मतलब हम लोग बात करेंगे एक्सरे. अब एक्सरे में हम लोग क्या करेंगे, वो अंदर तो नहीं जाएगा, बिकॉज अब यहाँ पे एनर्जी यहाँ पे क्या थी, सबसे ज्यादा थी. अब ये एनर्जी यहाँ पर जाते जाते कम हो रही है, तो एनर्जी कम होने की वजह से मान लीजिए वो सिर्फ आउटर इलेक्ट्रॉन के साथ ही इंटरेक्ट कर रहा, तो आउटर इलेक्ट्रॉन के साथ अगर वो इंटरेक्ट कर रहा है तो मान लीजिए वो एक्सरे स्पेक्ट्रोस्कोपी है. और थोड़ा अगर हम लोग जाएंगे तो हम लोग बात करेंगे यूवी विजिबल. अब यूवी विजिबल में क्या हो रहा है, एनर्जी अब और थोड़ी कम हो रही है, तो एनर्जी अगर और थोड़ी कम होती है तो मान लीजिए सिर्फ पॉसिबिलिटी क्या है कि हमारे जो इलेक्ट्रॉन जो हमारे मॉलिक्यूल में प्रेजेंट है उनमें सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन ही हो, बराबर, मतलब सिर्फ वो ग्राउंड स्टेट से अपर एनर्जी स्टेट में ही जाने के लिए मतलब जो ट्रांजिशन होता है उतना ही इलेक्ट्रॉन लेवल का वो ट्रांजिशन हो, तो वैसे वैसे हम लोग यहाँ पे. तो इसका मतलब क्या है कि जैसे जैसे हमारी एनर्जी बढ़े, तो इसका मतलब सबसे पहले देखो क्या हो रहा है यहाँ पर, जैसे कि हम लोग बात कर रहे हैं गामा रेज के बारे में या फिर यूवी विजिबल, तो यूवी रिजेंबल में क्या होगा अब यहाँ पर कि पॉसिबिलिटी कि वो आउटर इलेक्ट्रॉन के साथ क्या करे, वहां पे इंटरेक्शन करे. एक्सरे में वो है इनर कोर जो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं
इसके साथ वो में भी क्या करते हैं, इंटरेक्शन करते हैं। यहाँ पर फिर हम लोग अगर गामा रे के बारे में बात करें तो गामा रे में वो क्या कर रहे हैं, वहां पर न्यूक्लियर जो होते हैं न्यूक्लियस को पेनेट्रेट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं चाहिए तो मेंशन कर रही हूँ पॉसिबिलिटी, बिकॉज देखो यहाँ पे सबसे ज्यादा एनर्जी है तो शायद से न्यूक्लियस को भी पेनेट्रेट कर सकता है। एक्सरे में इनर कोर इलेक्ट्रॉन को पेनेट्रेट कर सकते हैं, वहां पे जा सकती है लाइट। यू विजिबल में सिर्फ आउटर इलेक्ट्रॉन की, बिकॉज अभी यहाँ पे एनर्जी भी तो कम हो रही है तो सिर्फ आउटर इलेक्ट्रॉन्स को वो क्या करेगा, रीच होगा वहां तक की और आपका रिएक्शन स्टार्ट होगा, जिसे में हम लोग जनरली इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन। अब यहाँ पर जाते हैं एनर्जी थोड़ी आपकी और कम हो गई तो आईआर में अब यहाँ पे क्या होगा, द ओनली पॉसिबल कि स्ट्रेच और मॉलिक्यूल को सिर्फ वाइब्रेट करे। तो यहाँ पर हम लोग जनरली स्टार्ट करते हैं मॉलिक्यूलर वाइब्रेशन, मतलब से मॉलिक्यूल में वाइब्रेशन ही हो रहा है और थोड़ा आगे गए एनर्जी और कम हो गई तो अब वाइब्रेशन भी नहीं हो रहा, तो पॉसिबिलिटी कि आपका जो मॉलिक्यूल वो सिर्फ रोट करे, तो रोटेशन यहाँ पर स्टार्ट होगा। फिर इसे बोल लेते हैं मॉलिक्यूलर रोटेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी। अब मॉलिक्यूलर रोटेशन के बाद आप और थोड़ा आगे गए, यहाँ पे और एनर्जी कम हो गई तो इन द रेडियस वेव्स हम लोग सिर्फ क्या कर सकते हैं, न्यूक्लियस की जो स्पिन है उसे हम लोग सिर्फ क्या कर सकते, वी आर एबल टू फ्लिप ओनली। सो न्यूक्लियस स्पिन को हम लोग फ्लिप कर सकते, उसको मोशन कर सकते। तो यहाँ पर हम लोग जनरली स्टडी करते हैं एनएमआर के बारे में। सो दिस इज हाउ नाउ विथ रिस्पेक्ट टू इंटरेक्शन ऑफ इट व्हाट यूर लाइट With respect to actually these matter, okay, we decided these completely electromagnetic radiation. तो ये electromagnetic radiation series जो होता है spectroscopy में सबसे ज्यादा जरूरी है। तो देखो यहाँ पे मैंने easily बना लिया, कुछ बाहर करने की जरूरत नहीं। With respect to energy, कितना energy supply किया। अब for example मान लीजिए कोई इंसान है, ठीक है, उसको किसी को मूव करना और उस बंदे की एनर्जी है वो ऑलरेडी है 60 kg का बंदा, और वो है जो उसको मूव कर रहा है उसके पास एनर्जी से 50 kg, वो थोड़ी ना मूव होने वाला है वो, मतलब बंदे से नहीं होगा ना। अगर मुझे 70 kg बंदे वाले को पुश करना है, मुझे उसको धकेलना है, तो आई रिक्वायर्ड इट सेल्फ, मेरे पास उससे ज्यादा एनर्जी होगी। हाँ, पर मान लीजिए सामने वाला बंदा मुझसे अगर वीक है और मेरी एनर्जी उससे ज्यादा, तो मैं उसको इजिली तो मूव करूंगी, पुश करने वाली हूँ। तो डिपेंड करता है एनर्जी के ऊपर। सो इन द सेम वे व्हेन दिस लाइट आर फॉल्स ऑन टू द योर मॉलिक्यूल, ओके, देन इट डिपेंडिंग अपॉन दैट हाउ मच एनर्जी, बिकॉज लाइट इज नथिंग बट दी वॉट एनर्जी ओनली, मीन्स क्वांटम, इट इज अ फोटोन। तो वो कितनी एनर्जी आपके मॉलिक्यूल को प्रोवाइड करता है, विथ रिस्पेक्ट टू दैट वी डिसाइडेड द व्हाट योर स्पेक्ट्रोस्कोपी पार्ट। अगर वो न्यूक्लियस को सिर्फ पेनेट्रेट कर रहा है तो गामा रे स्टडी करेंगे, आउटर इलेक्ट्रॉन को इजे कर रहा है मतलब उसको इंट्रैप कर रहा है तो यूविजिबल पार्ट करेंगे, वाइब्रेशन प्रोवाइड कर रहा है तो सिर्फ आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी स्टडी करेंगे। सो दिस इज हाउ विद द इंटरेक्शन ऑफ द लाइट एंड मैटर वी आर गोइंग टू बी क्रिएटिंग नाउ दिस एंटायर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन सीरीज। ठीक है, तो अब ये चीजें यहां तक खत्म हुई लाइट एंड मैटर। अब लास्ट पार्ट जो होता है देख लीजिए, अब यहाँ पे ये लास्ट पार्ट है, मतलब यहां से लाइट तो आ गई, सैंपल के साथ इंटरैक्ट करी तो कुछ तो चेंज हुआ। अब ये चेंज मतलब आप समझ गए कि क्या चेंज हुआ, जिसे आपने पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्टडी कर लिया। अब ये जो चेंज है ये तो हमें मेजर करना है, तो उसके लिए जो हम लोग मेजरमेंट के लिए, उसके रिकॉर्ड के लिए जो हम लोग चीजें यूज करते हैं उसे हम लोग जनरली बोलते हैं डिटेक्टर्स। नाउ दिस डिटेक्टर्स, ओके, जनरली provides you, मतलब ये जो सिग्नल जो होता है चेंज इन एनर्जी, दिस सिग्नल आर गोइंग टू बी रिकॉर्डेड बाई दिस डिटेक्टर, एंड नाउ दिस डिटेक्टर आर जस्ट गोइंग टू बी पासिंग हिज इन्फॉर्मेशन टूवर्ड्स द रीड आउट मीटर, एंड फ्रॉम द रीड आउट मीटर यू विल गेट द नाइस स्पेक्ट्रम, एंड फ्रॉम दैट स्पेक्ट्रम वी शुड एबल टू आइडेंटिफाई द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द एनी मॉलिक्यूल, वेदर इट्स इनऑर्गेनिक, वेदर इट्स ऑर्गेनिक, वेदर इट्स अ कोऑर्डिनेट कंपाउंड, वेदर इट्स हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड, डजंट मैटर, हर एक चीज के इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में हमें पता चलता है। सो दैट्स व्हाई द स्पेक्ट्रोस्कोपी आर गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन ऑल द केमिस्ट्री वर्ल्ड। ठीक है, तो इसके लिए ये समझना हमें जरूरी है। तो ये हुआ आपका कंप्लीटली बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ योर स्पेक्ट्रोस्कोपी। So I hope so you should completely clear your doubts. But still, if you have any doubts, so definitely student ask me the question. I resolve your all the problems. तो हमेशा की तरह now here homework में जैसे हमेशा आपको देती हूँ, तो आपको दो question यहाँ पे solve करने, जितना भी मैंने आपको पढ़ाया उसमें आपका first question student ये है, calculate the energy आपको करना है 1 mole of photons के लिए which are having wavelength 500 nanometer. ठीक है, it's very mathematical. अब आपको पता है एनर्जी का फॉर्मूला, मैंने यहाँ पर हिंट आपको दिया हुआ है, दैट ई इज इक्वल टू एच न्यू विच इज नथिंग बट द एच सी, सी इज स्पीड ऑफ द लाइट डिवाइडेड बाय वेवलेंथ, वेवलेंथ इज गिवन टू एच एंड सी बोथ आर द कांस्टेंट, एच की वैल्यू है यहाँ पर आपकी 6.626 × 10^34, स्पीड ऑफ लाइट जो है आपको वो है आपकी 3 × 10^8 मीटर पर सेकेंड, दोनों वैल्यू मैंने आपको दी है, वेवलेंथ है 500, डिवाइड करो, कैलकुलेशन करो, जो भी आपको आंसर फाइनल में मिलेगा एनर्जी का उसका यूनिट होगा जूल।
ठीक है, तो ये आपको फाइंड आउट करना है। अब ये जो आपको गिवन वैल्यू मिलेगी यहाँ पर आफ्टर द कैलकुलेशन, उसको आपको किसके लिए निकालना है, कैलकुलेट करना है, फॉर द वन मोल ऑफ फोटोन। नाउ टू कन्वर्ट इनटू द वन मोल, व्हाट यू हैव टू डू दैट वंस यू विल गेट द एनर्जी आंसर इनटू द जूल, कन्वर्ट इट इनटू वन मोल, एंड टू कन्वर्ट इनटू वन मोल यू हैव टू मल्टीप्लाई दिस आंसर विद द 6.022 × 10²³। तो आपको ये मिलेगा आंसर वन मोल के लिए। जस्ट कैलकुलेट मी एंड कमेंट मी योर आंसर। सेकेंड मैंने यहाँ पे आपको दिया है क्वेश्चन दैट आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट फ्रॉम द चॉइसेस गिवन बिलो। अब यहाँ पे मैंने आपको बेसिकली दो वेव्स प्रोवाइड किए हुए, वेव ए एंड वेव बी। सो दीज आर द वेवलेंथ ए एंड वेवलेंथ बी वेव्स के लिए। अब यहाँ पर आपको मुझे बताना है, दीज आर द फोर ऑप्शन मैंने दिए, दैट लाइट वेव ए हैज अ शॉर्टर वेवलेंथ एंड लोअर फ्रिक्वेंसी, लाइट वेव ए हैज अ शॉर्टर वेवलेंथ और हायर फ्रिक्वेंसी, लाइट वेव ए हैज अ लॉन्गर वेवलेंथ और हाई फ्रिक्वेंसी, और लास्ट ऑप्शन। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है ये दोनों वेव्स ए और बी के लिए, ठीक है। जस्ट गोइंग टू बी ऑब्जर्व दिस स्पेक्ट्रम सॉरी वेव प्रॉपरली एंड कमेंट मी विच वन विल बी द योर राइट आंसर, ठीक है। सो स्टूडेंट थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो, इफ यू रियली लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब अस, ओके, थैंक्स अ लॉट।